Good evening, one and all present over here. It's my great privilege and pleasure to introduce. Kindly mute yourself. It's my pleasure to introduce Dr. Trilok Sharma, Executive Director of Academics, and he's also a visiting professor at Institute of Management, Nirmal University. Having a great long years of experience in the field of the management and different areas of the management as well as in the training and development. So I welcome you, sir, on behalf of the ISTD Ahmedabad chapter. Topic of sir is myths, mythology and management, which is very interesting and totally different topic, and I am very sure that all the listeners and members are going to enjoy a lot and learn something different today. So welcome you, sir, once again, and over to you, sir. Thank you very much, Neelam ma'am. Sabse pehle to sabhi ko naye saal ki bahut bahut shubhkamnaye. Sir, you need to unmute yourself, please. Thank you very much, Neelam ma'am, for giving this privileged opportunity to be with all the honorable members of the ISTD chapter Ahmedabad and other guests. I wish to first of all convey my best wishes for the new year 2021. और मैं आपको और प्रोफेसर पी के चुगन सर को खास तौर से प्रणाम करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने ये अवसर दिया मुझे, और ISTD का मेंबर भी चुगन सर की प्रेरणा से ही मैं बना हूँ. So it is always a privilege to have sir with us, and it really gives us a sense of encouragement and motivation. So as the topic is very tricky, and we can discuss over this topic for hours and hours, days and days, but we cannot reach to any conclusion. But we will try today to understand some basic things about myths, mythology and management. Jab hum mythology ki baat karte hain to how we can forget Lord Ganesha, who is the biggest source of our enlightenment, who is the biggest source of gyan and mahima, who is the biggest source of sukh and samriddhi, who is the biggest source of everything we enjoy in our life. Is my screen visible to all? Yes, sir. Thank yes you. Thank you. And I'm audible also. Yes, sir. Thank you. So, talking about myths, mythology, and management, just 1 minute, let me set the PPT. So when we talk about myths and mythology, it is age old, very deep and versatile subject, while on the other hand, management is a relatively young subject, but equally complex, equally typical, and full of varieties of thoughts. Various schools are there, various processes are there, various ideologies are there, and that's why management is again a very big subject. So, as I told you, when we talk about mythology, let us start everything with Ganesh ji. So, I pray Ganesh ji to
give us all the wisdom, all the prosperity, and all that we faced in 2020, we may not have to face in 2021. We pray, Hey Gajanan, Bhut Ganadi Sevitam, Kapetha Jambu Phalacharu Bhakshanam, Umasatam Shok Vinashakarakam, Namami Vigneshwar Pad Pankajam. And I need not to explain, because this is the most explained picture you are seeing on the screen. So just, praying and wishing all the best to all of you, I move forward with the famous quotation of Swami Ramakrishna Paramahansa, who was the guru of Swami Vivekananda. He said, "The world is water and the mind milk. If you pour milk into water, they become one. You cannot find the pure milk anymore, but turn the milk into curd and then churn it into butter. Then when that butter is placed in the water, it will float. So practice spiritual discipline in solitude and obtain the butter of knowledge and love, even if you keep that butter in the water of the world, the two will never mix. The butter will float over the water." And that is how we need to be. We human beings need to be like a butter. Whatever purpose of whatever management or whatever philosophy, it should be to turn the milk into such a butter who really always float on the water. There is a parable, there is a story in Manduka Upanishad. Manduka Upanishad mein ek kahani aati hai do panchiyon ke. To hum baat do panchiyon ki baat kahani se shuru karte hain. Ek ped tha, bahut ghana ped. Us ped pe bahut hi swadisht phal lagte the. घनी पत्तियां थी तो छाया भी बहुत अच्छी रहती थी और उस पेड़ पे दो पंछी रहा करते थे. दोनों पंछियों में अच्छी मित्रता थी लेकिन दोनों के स्वभाव में बड़ा अंतर था. एक पेड़ की छाया से बाहर, फलों की पहुंच से बाहर जाना नहीं चाहता था और दूसरा फलों के पास और छाया के पास तभी आता था जब उसकी उसको बहुत ज्यादा जरूरत होती थी. बाकी समय वो पेड़ के सबसे ऊपर वाली डाली पर जाकर बैठता और वहां बैठकर प्रकृति के नजारों का आनंद लेता, प्रकृति के दृश्यों का आनंद लेता. दूर दूर तक कहां कहां क्या क्या घटित हो रहा है उन घटनाओं को देखने की कोशिश करता और ये सब करते हुए वो एक अनूठे आनंद की अनुभूति करता था. जबकि जो पेड़ के अंदर रहने वाला पक्षी था वो खाता पीता बहुत था, सब कुछ करता था लेकिन वो हर बार हमेशा यही कहता रहता था, अरे क्या लाइफ है, पेड़ के बाहर कुछ है ही नहीं. सो द सेम इज एप्लीकेबल इन आवर मॉडर्न डे लाइफ. वेदर वी आर अ बिग बिजनेसमैन और वी आर प्रोफेसर्स और वी आर स्मॉल लेबरर्स और बिजनेसमैन और हाउसवाइफ, take any example, we are totally bound with two words, and that is doing and having. I am doing this, I am doing that, I am doing this, this is very important for me to do, I am having this position, I am having this power, I am having this bungalow, I am having this vehicle, I am having this relationship, I am having this network, I'm having these connections, and so on. So we are totally lost between these two ends, and these two ends are just doing and having. In between doing and having, we are missing something. And what are we missing? We are missing being. We forget that we are the being, the human being.
We are being a person. We are being with the nature. We are being with somebody. So I recite one quotation from Rigveda. Rigved mein kaha hai ki being is one. The wise say it in many ways. अर्थात आत्मा एक है, बुद्धिमान लोग इसकी तरह तरह से व्याख्या करते हैं, लेकिन दुर्भाग्य ये है कि आज हम हमारे होने को भूल चुके हैं। अगर आप लोगों ने अंग्रेजी पढ़ी है शुरू शुरू के दिनों में, तो जब हमको टेंस सिखाया जाता है तो सबसे पहले हमको टू बी के फॉर्म सिखाए जाते हैं, एंड आई थिंक टू बी इज द ओनली वर्ब विच हैव maximum forms is MR, was, were, and so on. So for that matter, I would say ki at least we follow any myth, mythology. We should focus on being ourselves. We should try to be a man, be a person, be something of worth. And that's where the mythology enters into our discussion, and that's where mythology plays a vital role. So here we can see the map of world mythology. Duniya mein aisa koi desh nahi hai jahan ki apni puratan sanskriti na rahi ho, जहां के अपने स्क्रप्चर्स न रहे हों, जहां के अपने ग्रंथ या मान्यताएं नहीं रही हों, जहां की अपनी लोक गाथाएं या धार्मिक कथाएं नहीं रही हो। एवरीवेयर ऑन वन टाइम और द अदर देर वर सम माइथोलॉजीज प्रेजेंट, एंड बेस्ड ऑन दोज माइथोलॉजीज द कल्चर इज ट्रेवलिंग फॉर सो लॉन्ग टाइम। एंड इफ वी टॉक अबाउट मिथ, as we all know, myth is based on vaguely on real event, but in more than likely a story that has been created to teach people about something meaningful. Hamare bachpan ki agar hum yaad kare to hamare dadi nani dada nana hame choti choti baatein sikhane ke liye tarah tarah ki kahaniyan sunate the, aur un kahaniyon ke madhyam se wo hame jeevan ka gyan dete the. और ये कहानियां सही थी या गलत थी उसका इतना महत्व नहीं है, जितना महत्व इस बात का है कि वो कहानियां हमें सिखाती क्या है। और उन्हीं मिथ से माइथोलॉजी प्रकट होती है, और माइथोलॉजी जो है वो मिथ को स्टडी करने की एक विधा है। तो मिथ और माइथोलॉजी किसी भी देश की अपनी संस्कृति का एक अभिन्न अंग रहा है, और उस अभिन्न अंग के बिना हमारी सभ्यता और संस्कृति आगे नहीं बढ़ पाई है। जितने विद्वानों ने माइथोलॉजी पे अध्ययन किया है, जितने विद्वानों ने अपना एक अनुसंधान किया है, सब इसी नतीजे पे पहुंचे हैं कि मिथ और माइथोलॉजी है तो हमारी कल्चर जीवित है, हमारी कल्चर जीवित है तो आज मानव जाति और हम लोग फल फूल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। एंड बात करें कि भाई इतनी सारी माइथोलॉजी हमने देख ली, पूरे वर्ल्ड में इतनी माइथोलॉजी, तो हम किस किस को फॉलो करें, किस किस की चर्चा करने बैठेंगे? तो मैं आपको बताऊं, देर आर फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट माइथोलॉजीज इन द वर्ल्ड। Thank you.
जब हम बात करते हैं कि भारतीय जो हमारी माइथोलॉजी है, इंडियन माइथोलॉजी है, जिसको हम हिंदू माइथोलॉजी के नाम से ज्यादा जानते हैं, और वो विश्व की 5 प्रमुख माइथोलॉजीज में से एक है, कई बार हमें ये सवाल का सामना करना पड़ता है कि जब हम मैनेजमेंट पढ़ते हैं, जब हम मैनेजमेंट की पुस्तकें पढ़ते हैं, या जब हम MBA के पाठ्यक्रम में मैनेजमेंट की क्लासेस अटेंड करते हैं, तो ऐसा क्यों होता है कि ज्यादातर पुस्तकों में जो ज्यादातर विद्वानों के नाम और परिभाषाएं और जो सिद्धांत हैं, वो सारे के सारे पाश्चात्य देशों के विद्वानों के ही हैं, या जहां तहां हमें ये देखने को मिलता है कि ये यूनानी भाषा से लिया गया शब्द है, ये रोमन भाषा से लिया गया शब्द है, क्यों नहीं हमारी इंडियन माइथोलॉजी को इन सब चीजों में स्थान मिलता? कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारी इंडियन माइथोलॉजी इस मामले में कमजोर थी? क्या हम इतने पिछड़े हुए थे कि हमारे यहाँ कोई प्रबंधन के सिद्धांत ही विकसित नहीं हुए? अगर ऐसा कोई सोचता है तो वो बहुत बड़ी गलती करता है। मेरा ये मानना है कि जो इंडियन विजडम और इंडियन माइथोलॉजी है, वो दुनिया की सबसे प्राचीनतम माइथोलॉजीज में से एक है, और हम लोगों को बहुत अच्छे से याद है, बचपन में हमें बहुत अच्छे से सिखाया गया है कि भारत जगत गुरु हुआ करता था, भारत सोने की चिड़िया हुआ करता था। वो ऐसे ही नहीं हुआ करता था। भारत की प्राचीन सभ्यता और संस्कृति इतनी समृद्ध थी कि हमारे विद्वानों ने जो मत प्रतिपादित किए, जो सिद्धांत प्रतिपादित किए, वो शाश्वत सिद्धांत हैं। दे आर इमोर्टल एंड दे आर स्टिल रिलेवेंट। लेकिन प्रॉब्लम क्या है हमारे साथ? द प्रॉब्लम इज इन माइथोलॉजी एवरीथिंग इज डिस्कस्ड इन ए फिलोसॉफिकल कॉन्टेक्स्ट, व्हाइल We people are not habitual to translate that philosophy into a real life terminology, or we are not, bothering ourselves to convert those messages into some principles and concepts of the management. And that's why Indian mythology is seeing less. Although in past few years, there are many research work have been done across the globe. Western के कई विद्वानों ने हिंदू माइथोलॉजी को पढ़ा है, उस पर रिसर्च किया है, उस पर इतना अनुसंधान किया है कि बहुत सारी पुस्तकें इस पर प्रकाशित हुई हैं। लेकिन आज हम इस छोटी सी चर्चा के माध्यम से केवल उस बेसिक चीज को समझने की कोशिश करेंगे कि हिंदू माइथोलॉजी में क्या क्या मैनेजमेंट के सिद्धांत हैं, क्या क्या मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट्स छिपे हुए हैं। या मैं इसको इस तरह से कहना चाहता हूं कि देर आर सो मेनी मॉडर्न मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट्स विच हैव बीन डिराइव्ड फ्रॉम इंडियन विजडम एंड हिंदू माइथोलॉजी। ये बात और है कि हम इसको स्वीकार नहीं कर पाते हैं। इसके कई कारण हैं और इन कारणों के विवादों में हम नहीं जाना चाहेंगे। हम केवल इस चीज को समझना चाहेंगे कि उदाहरण के लिए मैनेजमेंट की परिभाषा को लें। सबसे पहले क्या परिभाषा थी और लेटेस्ट परिभाषा क्या है? तो मैंने लेटेस्ट परिभाषा जब ढूंढी तो मुझे मिला सन 2012 में अमेरिकन मैनेजमेंट एसोसिएशन ने मैनेजमेंट को परिभाषित किया था, जिसको मॉडर्न मैनेजमेंट की बेस्ट डेफिनेशन माना जाता है। एंड अकॉर्डिंग टू AMA, मैनेजमेंट इज द एक्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन थ्रू अदर्स एंड हैविंग देम टू डू इट विलिंगली। इट इज अ डिफिकल्ट आर्ट, नॉट अ साइंस लाइक कंप्यूटर, बिजनेस और मैन्युफैक्चरिंग। So this is considered to be the most relevant and most recent definition and best definition of the management prescribed by American Management Association. Now come to Indian wisdom, Indian mythology. मैं बहुत ज्यादा पहले भी नहीं जाता, मैं सिर्फ 2000 साल पहले जाता हूँ और बात करता हूँ आचार्य विष्णुगुप्त चाणक्य की, जिन्होंने मैनेजमेंट के सारे प्रिंसिपल्स को, सारे सिद्धांतों को सिर्फ एक श्लोक में समझा दिया।
Kautilya has given the most refined view on management in a single verse, as short as five pointers in verse 42 of chapter 15 of book 1 of Arthashastra. He says, the basic elements of management are the means of starting undertakings. If you will not have any means of starting any undertaking, what will you manage? You should have some assignment at hand. You should have some project at hand. And that's why Chanakya said, Karmanam Arambha Upayah Purush Dravya Sampad Desh Kal Vibhago Vinipat Pratikar Karya Siddhar Iti Panch Ango Mantra. Isko Panch Ang Ka Mantra Kehte Hain, Jisko Panchang Kaha Jata Hai. Ye Panchang Wo Nahi Hindi Tithiyon Wala Nahi. Ye Panchang Hai Management Ke Panch अंग का, और ये हमारे आचार्य चाणक ने 2000 साल पहले दे दिया। तो फिर हम किस आधार पर कहते हैं कि हम पश्चिमी देशों से प्रबंधन के मामले में पिछड़े हुए हैं? और उदाहरण देखिए, इन द मॉडर्न मैनेजमेंट पीटर ड्रकर इज कंसीडर्ड टू बी द फादर ऑफ मॉडर्न मैनेजमेंट एंड व्हेन ही गॉट दिस पोजीशन He got this position after 1955. Means अभी 100 साल भी नहीं हुए, 100 साल भी नहीं हुए जिस बात को, और इन्होंने जो सिद्धांत प्रतिपादित किए, इन्होंने जो व्याख्याएं की, इन्होंने जो परिभाषाएं दी, उनके आधार पर दुनिया ने इन्हें मैनेजमेंट का फादर मान लिया, प्रबंधन के पितामह मान लिया, जबकि जो लीडरशिप की डेफिनेशन इन्होंने दी है या जो लीडरशिप के ट्रेट्स इन्होंने बताए हैं, ये नौ ट्रेट्स की, डिटरमिन व्हाट नीड्स टू बी डन, डिटरमिन द राइट थिंग्स टू डू फॉर द वेलफेयर ऑफ एंटायर एंटरप्राइज, डेवलप एक्शन प्लान्स, टेक रेस्पॉन्सिबिलिटी फॉर डिसीजंस, टेक रेस्पॉन्सिबिलिटी फॉर कम्युनिकेटिंग एक्शन प्लान एंड सो ऑन सो फार। आई विल नॉट गो इनटू दैट डिटेल बिकॉज वी हैव टू ट्रेवल अ लॉट। सो कमिंग टू अगेन 5000 ईयर बैक, 5000 साल पहले हमारे महर्षि वाल्मीकि ने जो लीडरशिप की व्याख्याएं दी थी, उन व्याख्याओं का अगर आप अध्ययन करें और पीटर ड्रकर ने जो व्याख्याएं दी उनका अध्ययन करें, तो सीधे सीधे ऐसा प्रतीत होता है कि उन्होंने रामायण का अनुवाद करके रामायण को जो फिलोसॉफिकल टर्म थी उसको इन्होंने मैनेजमेंट टर्म में कन्वर्ट करके और अपनी चीज को प्रस्तुत की। देखिए, महर्षि वाल्मीकि जब रामायण लिखना चाहते थे तो उन्हें एक हीरो की तलाश थी और वो चाहते थे कि मैं किसी रियल हीरो पर यह महाकाव्य लिखूं। तो उन्होंने देवऋषि नारद से संपर्क किया और नारद से पूछा कि नारद जी, आप तो दुनिया भर में घूमते रहते हो, मुझे कोई ऐसा रियल हीरो बताओ जो अभी जीवित हो और जिसके जीवन पर आधार करके मैं कोई एक बहुत अच्छा महाकाव्य लिख सकूं। तो नारद जी ने कहा कि आपके हीरो में क्या गुण होने चाहिए? तो वाल्मीकि जी ने कहा कि बालकांड की जो शुरुआत ही करी है उसमें उन्होंने श्लोक नंबर 2 से लेके 5 तक महर्षि वाल्मीकि ने एक लीडर के जो गुण बताए वो मैं आपको बताता हूं। उन्होंने कहा कि वो गुणवान होना चाहिए, अ पर्सन ऑफ वर्च्यू, वो वीर्यवान होना चाहिए, दृढ़ प्रतिज्ञ होना चाहिए, कमिटेड टू हिज वर्ड्स, और ऐसे करके उन्होंने 24 गुण गिना दिए, 24। एंड सी द ब्यूटी, नारद जी इमीजिएटली रिप्लाइड टू हिम सेइंग दैट बुद्धिमान नीतिमान वाग्मी श्रीमान शत्रु निबहरण विपुलांसो महाबाहु कुंभ ग्रीवो महाहनु। तो हे महर्षि, आप जिस प्रकार का व्यक्तित्व ढूंढ रहे हैं वैसा व्यक्ति मैं जानता हूं और वो अयोध्या के राजा दशरथ के पुत्र श्री राम हैं। तो आप सोचिए कि जो सिद्धांत 1950 में प्रतिपादित किए गए
उनके आधार पर किसी को हमने फादर ऑफ मैनेजमेंट डिक्लेयर कर दिया, लेकिन जो सिद्धांत 5000 साल पूर्व हमारे विद्वान महर्षियों ने प्रतिपादित किए उनकी हम व्याख्या नहीं कर पाए। तो कहीं ना कहीं ये चीज रहती है। और इसका जब कारण ढूंढा गया तो कारण ये उभर कर सामने आया कि हमारा जो 200 वर्षों से अधिक का जो कालखंड था, जो हमने अंग्रेजों की गुलामी में व्यतीत किया, उस समय अंग्रेजों ने हमारी मानसिकता को इतना खराब कर दिया, उन्होंने हमें यह मानने पर विवश कर दिया कि हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता दोयम दर्जे की है, उनकी सभ्यता श्रेष्ठ है। वेस्टर्न कल्चर इज बेस्ट, वेस्टर्न प्रिंसिपल्स आर बेस्ट, वेस्टर्न स्कॉलर्स आर बेस्ट, एंड दैट्स व्हाई वी स्टार्टेड फॉलोइंग देम ब्लाइंडली। लेकिन रिजल्ट क्या होता, क्या है, वेस्टर्न स्कॉलर्स आर मोर फोकसिंग ऑन प्रोसेसेस, व्हाइल इंडियन फिलोसॉफी, इंडियन माइथोलॉजी मोर फोकसेस ऑन इंट्यूशन एंड इमोशंस। सो दिस इज द बिग गैप, एंड दैट इज व्हाई वेस्टर्न प्रिंसिपल्स आर नॉट मच सक्सेसफुल इन इंडियन कॉरपोरेट वर्ल्ड। महर्षि के बाद देखें हम वाल्मीकि जी के बाद, महर्षि वेद व्यास, त्रेता युग में वाल्मीकि जी ने बात करी लीडरशिप की, तो द्वापर युग में महर्षि वेद व्यास ने महाभारत की रचना करके और इतने सिद्धांत प्रतिपादित किए हैं कि जो लाइफ और लीडरशिप को न केवल परिभाषित करते हैं बल्कि वो उसको एक ऐसी दिशा देते हैं कि जिसको यदि हम लोग फॉलो करें, जिसको हम लोग अपने पाठ्यक्रमों में शामिल करके नई जनरेशन को सिखाएं, तो निश्चित रूप से हमारे देश का प्रबंधन का ही नहीं, हमारे देश की इकोनॉमी का, हमारे देश की राजनीति का, सामाजिक सांस्कृतिक व्यवस्था तक का ढांचा एक सकारात्मक रूप में बदलाव आ सकता है। और यही हमारे आज की इस चर्चा का प्रयास है कि महर्षि वेद व्यास ने द्वापर युग में लीडरशिप के जो 7 सिद्धांत प्रतिपादित किए और फिर उनको आप ड्रकर के सिद्धांतों से कंपेयर करिएगा। ही सेड लीडर शुड एम्बरेस रादर देन अवॉइड फॉर्मिडेबल चैलेंजेस बिकॉज दे ब्रिंग आउट द लीडर्स ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ्स। व्हाट बेटर कैन ही कुड ही सेड? ही सेड लीडर्स शुड बी रिजिलिएंट इन देयर एक्शंस एंड शुड नॉट बी वीकेंड बाय पेन एंड प्लेजर। दुख और सुख दोनों में उनका रिएक्शन समता वाला होना चाहिए, दुख में घबराना नहीं और सुख में हवा में नहीं उड़ना। सेल्फिश डिजायर्स एंड एनिमोसिटी ऑब्स्क्योर द पर्पस ऑफ लीडरशिप। देन द फोर्थ प्रिंसिपल ही सेड लीडर्स अचीव लास्टिंग पावर एंड ग्लोरी बाय एक्सरसाइजिंग कंपेशन एंड सेल्फलेस सर्विसेस। एंड दिस वे ही लेड डाउन 7 बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ लीडरशिप विच आर रेलेवेंट इवन टूडे। और इसी महाभारत का एक पूरा अध्याय श्रीमद् भागवत गीता है, जिसको आज की तारीख में सभी पाश्चात्य विद्वानों ने भी प्रबंधन का एक बहुत बड़ा रिसोर्स माना और उसको न केवल माना बल्कि उसको अपनाया भी है। बहुत सारी वेस्टर्न यूनिवर्सिटीज में गीता को और कौटिल्य के अर्थशास्त्र को प्रबंधन के रिसोर्स एपिक के रूप में पाठ्यक्रम में भी शामिल किया गया है। सो दिस इज रियली प्राउड फॉर इंडियन माइथोलॉजी। देन वी कम टू नेक्स्ट, इवन लॉर्ड बुद्धा, ही गिवन अस 8 प्रिंसिपल्स ऑफ लीडरशिप। दे दीज 8 प्रिंसिपल्स कैन बी डिवाइडेड फर्दर इनटू 3 मेजर कैटेगरीज। इफ वी टॉक अबाउट विजडम, देर शुड बी राइट व्यू एंड राइट इंटेंशन, सही विचार सही दृष्टिकोण होना चाहिए। एथिकल कंडक्ट, इफ वी टॉक अबाउट एथिकल कंडक्ट, राइट स्पीच राइट एक्शन एंड राइट लाइवलीहुड। देन ही टॉक्ड अबाउट मेंटल डेवलपमेंट, ही सेड देयर शुड बी राइट एफर्ट राइट माइंडफुलनेस एंड राइट कंसंट्रेशन। बुद्ध के बाद हम महावीर की बात करें, जो जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे और जिन्होंने अनेक ऐसे सिद्धांत प्रतिपादित किए जो आज भी प्रासंगिक हैं। तो उन्होंने 5 प्रमुख बातें कही, उन्होंने भी ये अहिंसा, सत्य, अस्तेय, शील और अपरिग्रह,
तो ऐसे सारे जितने सिद्धांत हमारे माइथोलॉजी में अवेलेबल हैं, वो सारे के सारे सिद्धांत पाश्चात्य विद्वानों ने भी यों के यों उठाए हैं। ऑफ कोर्स मैं ये नहीं कहता कि उन्होंने शत प्रतिशत भारतीय माइथोलॉजी से नकल की है, क्योंकि जब माइथोलॉजी का हम अध्ययन करते हैं तो हम पाते हैं कि यूनानी और भारतीय माइथोलॉजी, यूनानी माइथोलॉजी एंड इंडियन माइथोलॉजी हैव सो मच सिमिलरिटीज एंड बोथ ऑफ देम आर वेरी रिच इन कंटेंट्स एंड फिलोसॉफिकल अप्रोच, सो मे बी, बट वन थिंग वी नीड टू लर्न फ्रॉम देम इज at least they respected their mythology, they give credit to their mythology, and they have translated the philosophical approach of mythology into the practical approach of principles of management and concepts, and that way mythology plays a vital role. Now again, from where I started 2000 year back, Kautilya ne इतना बड़ा हमको एक अनमोल खजाना दिया है प्रबंधन का, जो आज सारी दुनिया उस खजाने को लूटने के लिए लालायित है। उन्होंने संस्कृत में अर्थशास्त्र नामक एक ग्रंथ की रचना की, जो आज सारी दुनिया के लिए एक मशाल की तरह से काम कर रहा है, और आज की तारीख में भी आचार्य चाणक्य ने जो नीतियां उस समय प्रतिपादित की सारी प्रासंगिक है, चाहे वो आर्थिक दौर पे हो, चाहे वो सीमा सुरक्षा की बात को लेके हो, चाहे वो समाज की संरचना और सामाजिक संगठन के बारे में हो, चाहे वो व्यवसाय और प्रबंधन के बारे में हो, हर क्षेत्र में चाणक्य ने जो सिद्धांत उस पुस्तक में प्रतिपादित किए हैं वो आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं। और आप देखेंगे कि ये 15 पुस्तकें हैं और 150 उनमें चैप्टर्स हैं। इस तरह से अब हम आगे बढ़े, बात करें ऑर्गेनाइजेशन की। तो ऑर्गेनाइजेशन, व्हाट वी अंडरस्टैंड टुडे इज इक्वल टू रिसोर्सेज प्लस प्रोडक्ट प्लस मार्केट, एंड द पर्पस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इज टू मेक प्रॉफिट। अगर हम इसी परिभाषा को चाणक्य की परिभाषा के साथ जोड़ के देखें तो उन्होंने उसको रिवर्स ऑर्डर में कहा कि भाई ऑर्गेनाइजेशन मीन्स स्टेट, देन देर शुड बी अर्थ इन्वेस्टमेंट एंड रिसोर्सेज, एंड देर शुड बी consistent quality offerings, that is dharma, and success and reputation, that is sukh. तो राज्य होगा तो अर्थ चाहिए, अर्थ और धर्म, धर्म के साथ सुख। तो ऑर्गेनाइजेशन की बात भी हमारे माइथोलॉजी में बहुत पहले बहुत अच्छी तरीके से प्रतिपादित की गई है। और हमारे ऑर्गेनाइजेशन का जो मूल स्ट्रक्चर होता है, देखिए आप हमारी माइथोलॉजी में क्या कहा गया है कि पूरा ब्रह्मांड एक ऑर्गेनाइजेशन है, और उस ब्रह्मांड के एक रचयिता हैं, एक उसके प्रबंधक हैं, और एक उसके विनाशक हैं, डिस्ट्रॉयर हैं, लाइक दिस, जिनको हम गॉड कहते हैं, GOD, गॉड मींस जनरेटर ऑपरेटर एंड डिस्ट्रॉयर। और ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए जिन तीन ताकतों की जरूरत पड़ती है वो है वेल्थ पावर एंड नॉलेज, एंड दैट इज कमिंग टू अस फ्रॉम द गॉडेस ऑफ नॉलेज देवी सरस्वती, वेल्थ की देवी देवी लक्ष्मी, और शक्ति की प्रतीक देवी देवी माँ दुर्गा। तो ये हमारी माइथोलॉजी की समृद्धि नहीं है तो और क्या है। समय की कमी की वजह से मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूं, ये टॉपिक इतना विशद है कि इस पे संक्षेप में बात करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे कि अधिक से अधिक टॉपिक्स आज कवर कर पाए। नाउ इफ वी टॉक अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन, देखिए आज तक आप लोगों ने रासलीला को मैनेजमेंट से जोड़ करके नहीं देखा होगा। रासलीला को हम रासलीला की तरह ही देखते हैं, और कई सो कॉल्ड स्कॉलर्स जो हैं, वो जो पश्चिमी विचारधारा से प्रेरित हैं या प्रभावित हैं, वो तो रासलीला को लेके मजाक तक उड़ाते हुए मैंने देखे हैं। लेकिन आज मैं आपको बताता हूं कि रासलीला कैसे मैनेजमेंट से जुड़ी हुई है, एंड हाउ the organization should behave like the structure of Ras Lila. आप देखिए इस चित्र में आपको दिख रहे हैं श्री कृष्ण हर एक गोपी के साथ नृत्य करते हुए दिख रहे हैं, और यही रास लीला की एक प्रमुख विशेषता है। और इसके ज्यादा विस्तार में नहीं जाता हूं, मैं आपको सार रूप में समझाता हूं कि रास लीला बेसिकली इट रिप्रेजेंट्स वॉट एंशियंट विजडम कंसिडर्ड एंड ideal organization to be like. You see, every employee feels safe and secure. Here you
compare the Gopika as an employee, right? So ये employee अपने घर से आई हैं रात को बिना डरे अंधकार के भय के बिना and they are here without any fear. Why? Because the leader of the organization, Krishna, they have faith into the leader. They know that their leader will keep them safe and secure. Everyone feels they are fully appreciated. Why? Because Krishna is maintaining such a gesture with everybody that everyone is feeling like Krishna is playing with them. Everyone is giving their best. No one is jealous for territorial. There is warmth and affection all around. Nobody feels exploited. There is perfect harmony. और अगर ये सारी परफेक्ट हार्मनी और ये सारी जो क्वालिटी है कि जेलस नहीं होना चाहिए वो अगर हम आज की ऑर्गेनाइजेशन में ट्रांसलेट करने की कोशिश करें तो क्यों नहीं हमारी ऑर्गेनाइजेशन इंडियन माइथोलॉजिकल प्रिंसिपल्स पे आधारित मैनेजमेंट सिद्धांतों पे रन करे, न केवल रन करे बल्कि दे कैन अर्न ग्रेट रेपुटेशन एंड मोर प्रॉफिट्स. सो बाय द स्ट्रक्चर ऑफ रासलीला one does not mean the physical configuration of various departments. We should consider each person as a separate department of the organization and we should consider Krishna as the leader of the organization who is maintaining equal relationship and equal monitoring on each department and no department is feeling that the leader is ignoring them or leader is paying less attention to their department. Now coming to understand ki how our mythology can teach us about the employees, how we can study our employees' behavior through the mythology. Mythology mein ye char character aapne bahut sune honge. Sheth Chilli ka naam aapne suna hoga, Raja Bhoj ka naam bhi suna hoga, Mitti ka Madhav ya Gobar Ganesh ka naam bhi aapne suna hoga aur Ganguteli ka naam bhi aapne suna hoga. To short mein main aapko samjha deta hu ki there are four matrix that is in management language you can say it is 2x2 matrix and we will try to understand these personalities how can be placed on these 2x2 matrix. If we consider high dreaming capability, we find Sheikh Chilli and Raja Bhoj, both are high dreamer. And if we look at low dreaming capability, so Mitti ka Madhav and Ganguteli, both are low dreaming capability. Now we talk about the other matrix, that is low implementing capability and high implementing capability. So we see here that Mitti ka Madhav is a low implementing capability, while Sheikh Chilli is also low implementing capability but high dreaming capability. On the other hand, Raja Bhoj is high dreaming capability with high implementing capability. So माइथोलॉजी के माध्यम से हम अपने एम्प्लॉइज के कैरेक्टर का भी एनालिसिस कर सकते हैं, उनका डिवीजन कर सकते हैं और उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को समझ करके ऑर्गेनाइजेशन में कैसे उनका बेस्ट यूटिलाइजेशन करना है वो हम कर सकते हैं. एक और उदाहरण हम माइथोलॉजी से ले सकते हैं. देर आर एम्प्लॉइज लाइक हनुमान ऑल्सो हु डजंट नीड एनी सॉर्ट ऑफ सुपरविजन, हु डजंट नीड एनी मोटिवेशन, हु डजंट नीड एनी प्रेज. He just fulfilled his duty before the boss tells him or before the boss asks him. So we can identify this kind of employees also. Then there are another category of employees also. In every organization, there are some Naras and some Mantras. I need not to explain the characters of Narad and Mantra, how they can badly affect the organization. So keeping their characters into mind, a leader has to distinguish between the roles and responsibilities of employees. Because time is running out, I will skip some of the stories for you and I will directly jump to leaders and leadership. A good leader, everybody wants to become a leader like Vishnu. Why? Because Vishnu is the karta dharta of entire brahmand. Koi bhi problem aati hai to Brahma ji bhi Vishnu ke paas jate hain, Shankar Bhagwan bhi Vishnu ke paas jate hain,
देवताओं के राजा इंद्र भी विष्णु के पास जाते हैं और हम देखते हैं कि वैभव की देवी लक्ष्मी उनके चरण दबा रही है। अब इस चित्र को इस तरीके से देखते हैं तो हमें कुछ समझ में नहीं आता, हमें सिर्फ इतना लगता है कि हाँ ठीक है देवी लक्ष्मी उनकी पत्नी है तो पांव दबा रही है। लेकिन अगर इस फिलोसॉफिक कॉन्टेक्स्ट को हम थोड़ा मैनेजरियल कॉन्सेप्ट की तरीके से देखें, इसका थोड़ा एनालिसिस करें, तो हम देखें कि अ गुड लीडर, इफ यू वांट टू बिकम अ लीडर लाइक विष्णु, यू विल हैव टू स्लीप ऑन द स्नेक्स, यू विल हैव टू स्लीप, यू विल हैव टू फेस ऑल काइंड्स ऑफ डेंजर्स एंड बियॉन्ड दोज डेंजर्स यू विल हैव टू कीप स्माइलिंग एंड ऑल योर फोर हैंड्स शुड बी इक्विप्ड विद different resources which might be required for your organization to grow and safeguard, and then only you can control the profits, then only Lakshmi will be yours. तो ये हमारी माइथोलॉजी से हमें सीखने को मिलता है। विष्णु बनना कितना मुश्किल है ये मैं आपको बताता हूं एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ कि देखिए विष्णु ने समय समय पर लीडरशिप को प्रूव करने के लिए डिफरेंट अवतार लिए और इतने अवतार लिए कि हम उनको दशावतार के नाम से जानते हैं। 10 बार उनको 10 different रोल्स में आना पड़ा। आपको माइथोलॉजिकल कहानियां तो सारी पता होंगी कि मत्स्य अवतार क्यों लिया था, कूर्म अवतार क्यों लिया था, लेकिन नाउ आई टेल यू टुडे द मैनेजोरियल एस्पेक्ट्स और द लीडरशिप एस्पेक्ट ऑफ दीज इवेंट्स वेरी क्विकली बिकॉज आई थिंक 648, so we are running out of time. Matsya Avatar. If we talk about Matsya Avatar, देखिए एक लीडर केवल लीडर की कुर्सी पे बैठ करके ऑर्गेनाइजेशन को नहीं चला सकता, वो केवल बॉसगिरी करके ऑर्गेनाइजेशन नहीं चला सकता। ऑर्गेनाइजेशन चलाने के लिए उसको समय समय पर डिफरेंट रोल्स में आना पड़ता है, जैसी परिस्थिति हो उसके अनुरूप उसको कार्य करके और अपने ऑर्गेनाइजेशन को बचाना होता है, अपने एम्प्लॉयज को मोटिवेट करना पड़ता है, अपने एम्प्लॉयज को एक तरह का क्या बोलते हैं उसको प्रोत्साहित करना पड़ता है, उनको एनकरेज करना पड़ता है, उनको मोटिवेट करना पड़ता है। और ये कैसे किया भगवान विष्णु ने, आइए आपको मैं बताता हूं। व्हेन ही टुक मत्स्य अवतार, सो मत्स्य अवतार मीन्स व्हेन योर प्रोजेक्ट इज अबाउट rescuing an organization that is on the brink of collapse, जब आपकी organization बिल्कुल धराशायी होने के कगार पर हो, टूट के बिखरने वाली हो, उस समय लीडर को क्या करना चाहिए, उस समय लीडर को एक मछली की तरह बिहेव करना चाहिए, उसको डूबती हुई नैया को रास्ता दिखाते हुए सही जगह पे ले जाना चाहिए, जैसा कि भगवान विष्णु ने मत्स्यावतार के दौरान मछली बनकर किया था। दूसरा अवतार था उनका कूर्म अवतार, कछुए का अवतार। आप सबको पता है कि समुद्र मंथन के लिए जब सुमेरु पर्वत को समुद्र में डाला गया तो वो घूम नहीं रहा था, तो उसके लिए एक बेस चाहिए था जिसपे वो टिके और फिर उसको घुमाया जा सके, तो फॉर दैट लॉर्ड विष्णु बिकेम कूर्मा टॉर्टोइज। एंड दिस कन्वेज अस दैट व्हेन द प्रोजेक्ट नीड्स ब्रेनस्टॉर्मिंग एंड कोऑपरेशन बिटवीन opposing factions of the organization, then you need to become a tortoise, you need to come into a stabilizing role, a stabilizing agent. What did he do? He stabilized the Sumeru Parvat so that Devta and Rakshasa can churn it and Samudra Manthan can be proceeded. Then come Narsing Avatar. When rules are established, but there are many finding ways to slip between the rules, he becomes the dreaded Narsingha and he killed the Hiranyakashyap, who was finding so many rescues, so many escapes out of the rules. Why? Because he had pleased Brahma and he has sought the Vardhan. मेरे को कोई दिन में नहीं मार सकता, रात में नहीं मार सकता, धरती पे नहीं मार सकता, आकाश में नहीं मार सकता, घर के अंदर नहीं मार सकता, घर के बाहर नहीं मार सकता, तो उसने ऐसी सारी परिस्थितियां जो नियम को तोड़ने के लिए जितनी गलियों का वो इस्तेमाल कर सकता था वो सारी गलियों का इस्तेमाल किया, तो अल्टीमेटली भगवान को फिर एक ऐसे रूप में आना पड़ा जो न तो नर थे
ना जानवर, उन्होंने उसको ऐसे समय मारा जब ना दिन था ना रात, उन्होंने उसको ऐसी जगह पे मारा जहां ना घर के अंदर था वो ना घर के बाहर. सो व्हेन पीपल ट्राई टू प्ले विथ रूल्स, व्हेन पीपल ट्राई टू एस्केप द रूल, समटाइम्स एज ए लीडर यू हैव टू बिहेव लाइक नर्सिंग हाउस. देन कम्स वामन अवतार. व्हेन पीपल रिफ्यूज टू रेस्पेक्ट देयर रेस्पेक्टिव रोल्स इन सोसाइटी, and like Asura Bali chose to occupy even the earth and sky, that means more than the space allotted to them. They were allotted a certain space to live and rule, but he became more greedy, and with the powers bought by divine resources, he controlled sky and earth as well as with the ground. So to teach him a lesson, to save the organization from the clutches of this kind of people, the leaders have to play the role of Vamana, and then they need to teach the lessons to people like Bali. Then Parshuram avatar was again, when people break the rules, he rises up in a righteous outrage as Parshuram, who abandoned the peaceful ways of priests by raising the axe and hacking the new law breakers to death. So then we talk about the Ramavatar. All of us know very well about the Ramavatar. When rules continue to be broken, a leader has to play the role of Rama and try to become the model king. And by upholding the law, even at the cost of personal happiness, this is what Rama taught us. He inspired people to do the same by his own acts. खुद मर्यादाओं में रहकर एक मर्यादा पुरुषोत्तम की भूमिका निभाते हुए उन्होंने लोगों को मर्यादाओं का पालन करने का सबक सिखाने के लिए राम का अवतार लिया. So the purpose of saying is to be a successful boss. एक ऑर्गेनाइजेशन का सच्चा मालिक होने के नाते, एक सच्चा नेतृत्वकर्ता होने के नाते, आपको ऑर्गेनाइजेशन को जिस समय आपके जिस स्वरूप की आवश्यकता है, आपको वो स्वरूप धारण करना पड़ेगा. यू कैन नॉट से कि नहीं, मैं तो राम अवतार के वाले रोल में रहते हुए बाकी सारी चीजों को भी फेस कर लूंगा. इट इज नॉट पॉसिबल. सो बेसिक थिंग व्हाट वी नीड टू लर्न इज, वी नीड टू लर्न दैट the nation, the notion that everything is cyclical and impermanent in the mythology. Organizations must change because the world around them is changing. So if you will not change according to the changing time, if you will not change your role, you will not change your approach, you will not change according to the people, according to the demand of the market, according to the external environments of the business segment, you will not be able to run a successful organization. Same if we talk about Krishna avatar, when rules are upheld only ceremonially and not in spirit, केवल नाम मात्र के लिए नियमों का पालन किया जाए, केवल ये कहने के लिए कि नहीं मैं तो नियमों से बंधा हुआ हूं, लेकिन नियमों का सच में धज्जियां उड़ाई जाए, तो ऐसे लोगों को सबक सिखाने के लिए कृष्ण के रूप में बोस को अवतरित होना पड़ता है, और जो भगवान विष्णु हुए. सेम देन देयर इज अनदर अवतार स्टिल वेटिंग, देयर इज कल्कि अवतार. फाइनली व्हेन द सिचुएशन इज बियॉन्ड रिपेयर, देन ही विल कम एज कल्कि राइडिंग अ व्हाइट हॉर्स एंड ब्रांडिंग अ स्वॉर्ड, सिस्टमेटिकली ब्रेकिंग डाउन द एक्सिस्टिंग सिस्टम एंड प्रिपेयरिंग अ कंप्लीट न्यू साइकिल, अ कंप्लीट reorganization. And this way we have to understand that mythology has deep grip, a strong grip on the management concepts and principles, life and leadership. We have to discuss many more things, but I think I will have to stop here because time is coming to end. So do we have some time, ma'am, to continue for 5-10 minutes?
Okay, please carry on. Yes, sir. Please. Okay. So, the last aspect I would like to discuss is astrology. Astrology is also integral part of our Indian mythology, and sometimes we see it as a group, and sometimes we see it at, as a separate thing. We consider astrology different from mythology, but how we can connect astrology with management and leadership? So, in very simple words, I would try to explain that जो ज्योतिष शास्त्र है, जो खगोल शास्त्र है हमारा, एस्ट्रोलॉजी इज बेस्ड ऑन एस्ट्रोनॉमी, एंड एस्ट्रोनॉमी इज ऑल अबाउट द प्लैनेट्स एंड ग्रहास विच वी से इन आवर लैंग्वेज. तो ये हमारे सौर मंडल में 9 ग्रह माने गए हैं, और हमारी माइथोलॉजी में ये माना गया है कि देवता अच्छे होते हैं, राक्षस बुरे होते हैं. राक्षसों से दूर रहना चाहिए, देवताओं की संगत करनी चाहिए. लेकिन अगर हम एस्ट्रोलॉजी में आके देखें तो हमारे जो 9 ग्रह हैं, उन 9 ग्रह में से 1/3 यानी कि 1/3 देवता नहीं है. उदाहरण के लिए राक्षसों का राजा शुक्र हमारे 9 ग्रहों में से एक है, और जहां भी 9 ग्रहों के मंदिर होते हैं शुक्रदेव की मूर्ति भी लगी हुई होती है और हम उनकी पूजा करते हैं. फिर राहु और केतु, तो ये 3 असुर भी हमारे सौर मंडल के 9 ग्रहों में शामिल हैं, और इनकी वजह से हम उस मिथक को थोड़ा सा गलत समझ लेते हैं कि नहीं भाई, हमें केवल देवताओं की पूजा करनी चाहिए, असुरों की नहीं करनी चाहिए. लेकिन लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस फ्रॉम द मैनेजमेंट पर्सपेक्टिव. आप एक ऑर्गेनाइजेशन के लीडर हैं, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉइज होंगे, जो की ऑफिस बेयरर्स होंगे, जरूरी नहीं कि वो सारे के सारे देवता हों. उनमें से कुछ राक्षसी प्रवृत्ति के भी हो सकते हैं, कुछ नकारात्मक प्रवृत्ति के भी हो सकते हैं. तो लीडरशिप ऐसी होनी चाहिए कि जो सारे के सारे लोगों को साथ लेकर चल सके. नाउ इफ यू सी द प्लेनेट, हाउ वेल अरेंज्ड ऑल प्लेनेट्स आर. सारे प्लेनेट सूर्य के चारों ओर चक्कर काट रहे हैं और अपने अक्ष पर भी घूम रहे हैं, लेकिन कभी कोई प्लेनेट एक दूसरे से टकराता नहीं है. क्यों? बिकॉज दिस इज द ब्यूटी ऑफ लीडरशिप एंड मैनेजमेंट. एंड हु इज द लीडर? द सन इज द लीडर. सन इज टेकिंग केयर ऑफ मैनेज दैट एवरी प्लेनेट मूव्स इनटू इट्स एक्सिस एंड इट डज नॉट क्रॉस द वे ऑफ अदर. बट एस्ट्रोलॉजी सेज, अगर हम ये कहते हैं कि सारे ग्रह अनुशासित हैं, सारे ग्रह अच्छे हैं, सभी ग्रह अपना अपना जो अपने अपने भक्तों को अपनी सहायता देते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, सूर्य, सन इज सच अ रेडिएंट एंड ग्लोरियस एंड अटेंशन ग्रैबिंग प्लैनेट. इफ वी टॉक अबाउट मून, मून इज हाईली इमोशनल विद मूड्स कॉन्स्टेंटली वैक्सिंग एंड वैनिंग. And some can be aggressive like Mars, जिसको हम मंगल कहते हैं. Some can be sharp and intelligent, good in communication, but slippery like Mercury, Buddha. And the Jupiters or Brihaspatis, who are rational, scientific, evidence-driven and boring. At the same time, Shukra की अगर हम बात करें, तो Shukra are people with characteristics of Shukra are sensitive, but creative, intuitive, and crazy. Then we talk about Saturn. Saturn is extraordinarily brilliant, but he is a little cynical. Hence, he is lacking sense of urgency, and he tests the patience of the people. If you talk about Rahu and Ketu, so Rahu keeps hiding the things. You will find this kind of employees also in our organization many times, who will try to keep everything under their control. They will not disclose anything to anybody. They will block the ideas, and this way they will create darkness. Surya grahan karte hain, Chandra grahan karte hain, aur sansar mein andhera phailane ka kaam karte hain. To ab humko samajhna ye chahiye yahan par ki कोई ग्रह अच्छा है बुरा नहीं होता.
जब हम पंडित के पास जाते हैं, जब हमारा समय खराब होता है, तो पंडित क्या करता है, हमारी कुंडली देखता है, और कुंडली देखने के बाद वो गणना करता है कि कौन से घर में कौन सा नक्षत्र कौन से नक्षत्र के साथ बैठा हुआ है और कौन से घर पर उसकी दृष्टि है। तो कहने का आशय यह है कि हर ग्रह चाहे वो अच्छा है तो भी कई बार वो बुरे परिणाम देता है। कारण या तो वो गलत घर में बैठा है या वो गलत ग्रह के साथ बैठा है। तो हमें क्या सीखना चाहिए, मैनेजमेंट के तौर पर हमें क्या सीखना चाहिए, हमें ये सीखना चाहिए कि हर ग्रह को मीन्स हर एम्प्लॉय को उसके क्वालिटी के अकॉर्डिंग डिपार्टमेंट या जो प्रोफाइल सौंपे। अगर हमने सूर्य को कह दिया कि तुम जो है इमोशन का देवता बन जाओ तो ही विल नॉट बी एबल टू वर्क, और या फिर सूर्य को अगर हमने चंद्र के साथ बिठा दिया तो उसकी जो अट्रैक्टिवनेस है, उसकी जो आभा है, वो कम हो जाएगी। इसी तरह से चंद्रमा जो कि इमोशन का देवता है, उसको अगर हमने राहु और केतु जैसे ग्रहों के साथ बिठा दिया तो उसके जो अच्छे गुण है वो उनकी वजह से दब जाएंगे। सो टू रन एन ऑर्गेनाइजेशन इज जस्ट लाइक टू मैनेज अ सोलर सिस्टम विद वेरियस प्लैनेट्स विद वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स एंड वर्च्यूज। सो यू हैव टू बी वाइज इनफ टू रीड the characteristics of your employees, characteristics of your department heads, and you should hand over the job according to their educational qualifications as well as according to their characteristics. What kind of person they are, which work they can perform with more efficiency. So, depend upon your selection of people for a particular job will give you the result. So it doesn't mean कि आपने अच्छे आदमी को अच्छा काम सौंप दिया तो उसका रिजल्ट अच्छा ही आएगा। आपको ये भी देखना पड़ेगा कि उस आदमी के साथ काम करने वाले दूसरे लोग कैसे थे, वो किस परिस्थिति में काम कर रहा था। तो एस्ट्रोलॉजी से हमको मैनेजमेंट के बहुत सारे प्रिंसिपल्स सिखाए जा सकते हैं और सीखे हैं। और नेक्स्ट टाइम अगर हमको कभी मौका मिलेगा तो हम बात करेंगे कि माइथोलॉजी से जो ये सारे प्रिंसिपल्स हैं, जो मैनेजमेंट के रूल्स हैं, जो कॉन्सेप्ट्स हैं, इनको हम रियल लाइफ आज के मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई कैसे करें। क्योंकि सबसे बड़ा जो चैलेंज आता है वो आता है हाउ टू अप्लाई दीज ऑल कॉन्सेप्ट्स इन मॉडर्न डे मैनेजमेंट सिस्टम वेयर वी आर ग्रेजुएटेड लर्निंग ऑल द वेस्टर्न सिस्टम्स। वी आर वेरी यू नो, हम एक अछूत सा भाव महसूस करते हैं कि हम मैनेजमेंट की बात करें तो हम कहाँ तुलसीदास और वाल्मीकि की बात करने बैठते हैं, कहाँ हम अकबर बिरबल की बात करने बैठते हैं, कहाँ हम शेख चिल्ली की बात करते हैं। लेकिन हमें एक चीज अच्छे से समझनी होगी कि हम जिस देश काल और परिस्थिति में काम करते हैं वहां की जो कल्चरल जड़ें हैं, वहां की जो अप्रोच है, वहां की जो वर्षों पुरानी परंपराएं हैं, हमारी जो कार्य करने की मनोवृत्ति है, हमारे जो सोचने का तरीका है, हमारे जो चलने का तरीका है, हमारे जो इंट्यूशन करने का तरीका है, हमारी समस्याओं को समझने और समस्याओं का समाधान निकालने का जो तरीका है, वो मूलतः भारतीय सिद्धांतों पर, भारतीय संस्कृति में हमने जो माइथोलॉजिकल स्टोरी सुनते सुनते हम बड़े हुए हैं, जो धर्म ग्रंथ पढ़ते पढ़ते हम लोग बड़े हुए हैं, उन्हीं के बेसिस पर हमारा दिमाग चलेगा, न कि वेबर और ड्रकर की किताबें पढ़ते रहे। विद दैट आई वुड लाइक टू स्टॉप हियर बिकॉज आई वोंट लाइक टू टेक मच ऑफ योर टाइम, ऑल्दो आई हैव अ लॉट ऑफ अदर थिंग्स टू डिस्कस विद यू गाइस, बट आई होप वी विल मीट समडे अगेन एंड वी विल कैरी ऑन फ्रॉम हियर। सो थैंक यू वेरी मच वंस अगेन, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी एंड आई रियली